होते रहो, दिक्कत तो नहीं। पैरों को थोड़ा सा लोड होगा बहुत, लेकिन नलों पर टाइट। हाँ, सीधे हो जाओ। एक आसन ये आप घर भी कर सकते हो, जितना हम बता रहे ना, कुछ एक्सरसाइज को छोड़ दो। टेंशन। सीधे करो। दूसरा, चलो, गर्दन सीधी। ठीक है। अगर पेशेंट को डाइजेशन की समस्या होगी तो यहाँ पे, यहाँ ये ऐसे दुखन मिले, यहाँ तो कोई दुखन नहीं है आपको, यहाँ से ठीक है।